السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ وصحابہ اجمعین. اما بعد، میں آپ سارے بچوں کا اور بڑوں کا استقبال کرتا ہوں، آپ کو ویلکم کرتا ہوں ہمارے پروگرام. آج ہم انشاءاللہ لالچ کے تعلق سے جو باتیں ہم نے پچھلے پروگرام میں اخلاق سیریز میں دیکھا تھا، انہی باتوں کو کنٹینیو کریں گے. ہمارا مقصد یہ ہے کہ یہ باتیں صرف تھیوری نہیں رہے بلکہ ہمارے اندر آ جائے. ہاں، پتا ہے آپ کو بچوں، کئی چیزوں میں بچے بھی لالچی ہوتے ہیں. آپ لوگوں نے دیکھا ہے بچوں کو لالچی ہوتے ہوئے؟ ہاں، گریڈی ہوتے ہوئے دیکھا ہے بچوں کو؟ چلو مثال بتاؤ. بتاؤ، کبھی چاکلیٹس تو کوئی چاکلیٹس میں گریڈی ہوتے ہیں، چاکلیٹس میں کبھی کبھی گریڈی ہوتے ہیں. جیسے ایک دیتے ایک فنش ہوتی تو دوسرا مانگنے لگ جاتے، دوسری فنش ہوتی تو تیسری مانگنے لگ جاتے، تیسری فنش ہوتی تو چوتھی، اور اس سے کیا ہوتا ہے پھر دانت خراب ہو جاتے ہیں، پھر اسٹمک میں پرابلم ہو جاتے ہیں، ورمز وغیرہ بہت سارے پرابلمس ہوتے ہیں. اور چاکلیٹ کوئی اچھی چیز نہیں ہے ایکچولی، بلکہ ہم لوگوں کو بھی کچھ لوگ بول رہے ہیں آپ چاکلیٹ دینا بند کرو، ایسا بول رہے ہیں. دیکھتے ہیں ابھی ان شاء اللہ. جی، تو ایک یہ بات ہوئی. اوکے، اور بتاؤ. بچے لوگ گاڑی چلاتے رہتے ہیں، وہ اپنے گاڑی کو دیکھتے ہیں، سامنے والے کو گاڑی دیکھتا ہے، بولتا ہے وہ میری فیوریٹ ہے، پھر وہ لیتا ہے، پھر ایک اور ایک اور گاڑی چاہیے، اور گاڑی چاہیے، مجھے ویسی گاڑی چاہیے، ویسی گاڑی چاہیے، یوز لیس ہی ہو جائے گا، پھر سب یوز لیس ہو جاتا ہے. کریکٹ. حالانکہ کیا کرنا چاہیے، آپ کے پاس اگر مان لو یہ گاڑی ہے، چھوٹی ہے، ویسی بڑی گاڑی نہیں ہے، چھوٹی گاڑی ہے یہ، لیکن آپ کو جو ہے الحمدللہ بن کے خوش رہو نا. ہاں، جو اللہ نے دیا اس میں خوش رہو، خوش رہو. ہاں، آپ کے پاس جو بھی ہے، مان لو پینسل کا باکس ہے، آپ کے پاس دو پینسلز ہیں، اب بولو مجھے تین چاہیے، چار چاہیے، اتنی ساری پینسلز چاہیے، پھر دوسرے بچوں کو دکھائیں گے میرے پاس تو اتنی پینسلز ہیں، میرے پاس تو دو دو اریزر ہے، تین تین اریزر ہے، دکھانا چاہیے اسے. ہاں، اور اگر آپ کے پاس ہے رکھ دیجیے، جب خراب ہو جائے گی اس کو یوز کریے، اور یا تو کسی کے پاس نہیں ہو تو اس کو دو، اس کی ہیلپ کرو. ہاں، اور کیسا آپ نے دیکھا بچوں میں گریڈینس؟ ہاں، کھانا کھا رہے ہیں، پلیٹ میں آپ نے تھوڑا کھانا ہے، لیجئے کھائیے، فنش کریے، اور لیجئے اگر بھوک لگی ہے تو. یس، لیتے آتے ہیں، خود لیتے آتے ہیں، پھر بہت سارا لے کر کھانا ویسٹ کر دیتے ہیں، اور پھر جب دیکھا بچ جاتا ہے تو بچ جاتا ہے کھانا. یس، کھانا ویسٹ ہو جاتا ہے پھر. تو یہ گریڈینس ہے نا ایک ٹائپ کی. پھر کپڑے آپ کے پاس ہے الحمدللہ، یو ہیپی، لیکن اب بولے ویسے چاہیے، وہ کپڑے چاہیے، وہ کپڑے چاہیے، یہ بھی چاہیے، وہ بھی چاہیے، وہ بھی چاہیے. بال ہوتا ہے تو بال ہوتا ہے تو اس میں لوگ گریڈینس کرتے ہیں، گریڈینس کرتے ہیں، مجھے یہ بھی چاہیے، ٹوائز میں گریڈینس کرتے ہیں. اور ایسا چاہیے، ویسا چاہیے، ویسا چاہیے، کپڑوں میں چاہیے ویسے، ٹوائز میں چاہیے ویسے. پھر امی ابو کو بھی بہت پیسے خرچ کرنے پڑتے ہیں بچوں کے ایسے ڈیمانڈز اور گریڈینس کی وجہ سے. تو گریڈینس کی جگہ ہم لوگ یہ دیکھیں گے ویلدینس. ویلدینس، ہاں، ویلدینس کون سی معلوم ہے؟ مالداری. مالداری کہاں ہے؟ دل میں ہے. مالداری کہاں ہے؟ دل میں. اور غریبی بھی کہاں ہے؟ دل میں. اگر آپ سمجھتے ہو کہ وہ میرے پاس وہ بھی نہیں ہے، یہ بھی نہیں ہے، یہ بھی نہیں ہے، تو غریب ہو آپ. ہاں، اگر آپ یہ دیکھو گے اللہ نے مجھے یہ دیا الحمدللہ، اللہ نے یہ دیا الحمدللہ. ہاں، اگر غریب بھی ہے تو جو کپڑا وپڑا ہے تو اس کو بھی بولنے کا اللہ نے الحمدللہ. حقیقت میں نا وہ غریبی دل کا حال ہے. غریبی کیا ہے حقیقت میں؟ ریئل غریبی. یہ ریئل غریبی کون سی ہوتی ہے؟ جہاں پہ آدمی بولے مجھے یہ بھی نہیں ہے، I'm so sad، میرے پاس ویسی گاڑی نہیں ہے، میرے پاس ویسی ڈمپر ٹرک نہیں ہے، میرے پاس ویسی بس نہیں ہے. ہاں، کیا ہے وہ نہیں دیکھ رہے. جو ہے الحمدللہ، اللہ تعالیٰ نے جو دیا ہینڈس تو دیا ہے نا اللہ نے الحمدللہ. کسی کسی کے پاس ہینڈس نہیں ہے، دیکھا آپ نے؟ ہاں، فائیو فنگرز دیا، ادھر پہ ہینڈ نہیں رہتا ہے. الحمدللہ جو آپ کو دیا اللہ تعالیٰ نے نا، کاؤنٹ کرو کیا ہے. کسی کسی لوگ کسی کو سنائی نہیں دیتا ہے. یس، کسی کو سنائی نہیں دیتا ہے، کسی کو دکھائی نہیں دیتا ہے، بلائنڈ بھی ہوتے ہیں. صحیح ہے، آپ لوگ کاؤنٹ کریں گے، آپ سب انگریٹفل گریڈی چلڈرن کی طرح بنیں گے. نہیں، کیسے بننا ہے؟ گریٹفل بننا ہے. جو دیا ہے الحمدللہ، گنو اللہ تعالیٰ نے کیا دیا. اگر گنتے جائے گا تو گنتے جائے گا لیکن کاؤنٹلیس رہے گا، کاؤنٹلیس ہے، اتنا اللہ نے دیا ہے.
बिल्कुल सही, काउंटलेस है, माउथ है, टीथ है, लैंप है, ईयर है, नाक है, आइब्रोज है, दाढ़ी है, यस, इतना दिया अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ, अल्लाह ताला ने कितना दिया है, तो आप अगर गिनोगे और अल्लाह का शुक्र अदा करोगे तो अल्लाह ताला और देंगे। मालूम है आपको, अल्लाह को ऐसे बंदे बहुत पसंद है जो ग्रीडी नहीं होते। ग्रीडी बनेंगे नहीं बनेंगे इंशाल्लाह। से आई वोंट बी ग्रीडी, बी ग्रीडी इंशाल्लाह, वी विल बी ग्रेटफुल, ओके इंशाल्लाह। वैसे ही तो वो थे ना, चैरिटी में फर्स्ट आते थे, माशाल्लाह, वेरी गुड। मैं आप लोगों को ना कुछ बहुत अच्छी बात बताना चाहता हूँ। एक चीज है जिसमें ग्रीडीनेस अलाउड है, अच्छी चीज है, बल्कि आप में से कौन बता सकता है इस्लाम में क्या? नहीं, हेल्पिंग, हेल्पिंग में, हाँ बोलो बोलो, हेल्पिंग यानी मेरे पास कुछ है तो मैं उसको दूँ, शेयरिंग में, हेल्पिंग में। किसी के पास नहीं है तो भूल गया ना तो घर में देना चाहिए, चैरिटी में अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन ये ग्रीडीनेस कैसे हुई बताऊं मैं आपको? नेकी में ग्रीडीनेस, मुझे और नेकी चाहिए, मुझे और नेकी चाहिए, कि मुझे थोड़ा और नमाज पढ़ के थोड़ी और नेकी चाहिए, हाँ मुझे थोड़ी और किसी की मदद करना है, सवाब मिलेगा, इसमें सवाब, मुझे और सवाब चाहिए, सवाब में ग्रीडी। जैसे आपने अबू बकर रदियल्लाहु की क्या मिसाल बताई, उन्होंने आगे रहते थे, सबसे आगे, उमर साल हाफ लेते, पूरा लेके आए, राइट, हाँ, सामने वाले के पास ना टॉयज नहीं है, एकदम सैड है, खेल उसको बोर हो रहा है, तो हम लोग के पास बहुत ज्यादा गाड़ी है, उसको भी थोड़े दे दे, हम लोग भी थोड़े खेल। चैरिटी में मदद करने में, हेल्प करने में, शेयरिंग में। सुनो बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि हम लोग नेकी में ग्रीडी बने। जैसे मिसाल के तौर पे, अब आप लोगों ने आज अल्हम्दुलिल्लाह इस्लामिक प्रोग्राम अटेंड किया, अब आपके अंदर ग्रीड होनी चाहिए, मुझे और इल्म हासिल करना है, इल्म हासिल करने में ग्रीडी। मालूम है, इल्म हासिल करने में भी ग्रीडी हो सकता है आदमी, थोड़ा सा और सीखने मिल जाए मुझे, उस्ताद के पास बैठूं, मैं स्कॉलर के पास बैठूं, आलिम के पास बैठूं, कोई चीज़ सीखूं, मुझे थोड़ा सा और सीखने मिल जाए, ग्रीडी बनना इल्म में, नॉलेज में। आपको क्या बताया, अच्छी चीज़ है वो, हाँ। तो हर टाइप की ग्रीडीनेस गलत नहीं है, जो अच्छी चीज़ की ग्रीडीनेस अच्छी है, लेकिन दुनिया की चीज़ों की ग्रीडीनेस जो है ना, ये गलत है। कुरान में अल्लाह ताला ने कहा अल्हाकुमुत तकासुर, अल्हा का मतलब क्या है मालूम, अल्हाकुमुत तकासुर, तुम्हें धोखे में डालती है तकासुर। तकासुर का मतलब जमा करना, मुझे इतना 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 जमा करते हैं ना, पाइलिंग अप, जमा कर रहे हैं, जमा कर रहे हैं, जमा कर रहे हैं, इसके वजह से क्या होता है, धोखा होता है। धोखा मालूम है क्या है, धोखा, हाँ धोखा क्या है मालूम है, चीटिंग, हाँ एक तरह की चीटिंग हो जाती है। कैसे चीटिंग होती है मालूम है, अब आदमी पैसा जमा किया, हाँ हाँ, लेकिन वो टाइप के इंसान धोखा देते हैं। लेकिन यहाँ पता है आपको, आदमी पैसे के पीछे भागा भागा, सुनो पैसा जमा किया, सब कुछ जमा किया, गेम में डाइस वाला, लेकिन बाद में मर गया और सब कुछ छोड़ के गया, तो ये तो मिस्टेक हो गई ना उससे, कि नहीं, जिस चीज के पीछे भाग रहा था नेकी साथ में ले आते हैं, हाँ हा? ले आते हैं, लेकिन पैसा साथ में ले आते हैं, पैसा क्या करते हैं, छोड़ के, तो ये धोखा हो गया ना, कि वो समझा कि ये सब कुछ है, हालांकि छोड़ के जाना है, तो आपको धोखे में नहीं पड़ना है, आपको नेकियों में आगे बढ़ना है। कुरान में आता है फस्तबिकुल खैरात, नेकियों में आगे बढ़ो, नेकियों में आगे बढ़ो, ये मत सोचो मैं लास्ट, नेकी करने में मैं लास्ट, लास्ट बनेंगे कि फर्स्ट बनेंगे, फर्स्ट, नेकी में फर्स्ट बनेंगे, लास्ट बनेंगे, फर्स्ट, फर्स्ट का मतलब सबसे आगे, इल्म हासिल करने में, नॉलेज हासिल करने में, इस्लाम की चीज सीखने में, दीन की चीज सीखने में सबसे आगे, इबादत में सबसे आगे, ईमान में सबसे आगे, हेल्प करने में सबसे आगे, शेयरिंग करने में सबसे आगे, शेयरिंग करने में सबसे आगे, अच्छा काम करने में सबसे आगे, कुरान पढ़ने में सबसे आगे, लास्ट पर्सन बनेंगे, लास्ट। हाँ, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अल्लाह से दुआ करते हैं और सिखाया हमें, इज़ा साल तुमुल्ला, जब अल्लाह से मांगो, फस अल लिल फिरदौस,
तो जन्नतुल फिरदौस मांगो। मालूम है जन्नतुल फिरदौस, जन्नत के अंदर सब सेम लेवल नहीं है, जन्नत में सेम लेवल नहीं है। मालूम बड़ा। देखो बच्चों, अगर आप ग्रीडी बनोगे ना, तो जो भी चीज के लिए आप ग्रीडी बनोगे सब दुनिया में छोड़ के जाओगे। हाँ, और जो जो अल्लाह के पास जमा हुआ, जो नेकी जमा हुई, वो आपको वहां जन्नत पहुंचने में मदद करेगी। और वहां मालूम है आपको हमारी बहुत लंबी जिंदगी है, वहां पे बहुत लंबी जिंदगी, वहां की जिंदगी असल जिंदगी है। चलो मैं आप लोगों को एक स्टोरी सुनाता हूँ, जो स्टोरी प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सुनाया। सही बुखारी सही मुस्लिम में हदीस है, एक बार एक आदमी था। हाँ, वो आदमी के पास एक जमीन थी, जमीन आपने लैंड देखा है। हाँ, उसके पास एक लैंड था। मैं लैंड की मार्किंग बना रहा हूं। हाँ, ये सपोज उसका लैंड था, उसने ये लैंड किसी को बेचा। हाँ, उसने ये लैंड बेचा। सपोज ये है मिस्टर ए, पकड़ो ए को, ये लैंड किसका है, ए का है। हाँ, उसने बेचा ये बी को, पकड़ो बी को। ए ने लैंड बेचा बी को और पैसे लिया उसके। तो अभी ए ने बेचा है बी को, तो बी ने क्या दिया ए को, ये लो ए पैसे लो। हाँ, ये हो गए आपके पैसे, आपको पैसे मिल गए, आपकी लैंड थी, आपको पैसे मिल गए। अब ये लैंड किसका हो गया, बी का लैंड है। हाँ, सुने आप, फिर क्या हुआ मालूम है, बी आया लैंड में, पकड़ो। जब बी लैंड में आया, आकर के खेती के लिए, जो चीज के लिए, घर बनाने के लिए, जिस चीज के लिए उसने लिया, एक दिन बी को लैंड में गोल्ड का एक पूरा ट्रेजर मिल गया। गोल्ड का ट्रेजर लैंड के अंदर से निकाला उसने, इतना सारा गोल्ड। फिर क्या हुआ मालूम है, बी गया ए के पास, आ जाओ। ए से कहा, ए तुमने मुझे लैंड बेचे, तुमने मुझे पॉट नहीं बेचे थे, मैंने तुम्हें पैसे दिया था, ये पैसे किस चीज के पैसे हैं, लैंड, लैंड के पैसे हैं, ये पॉट के पैसे हैं, गोल्ड के ट्रेजर के पैसे हैं। हाँ, तो उसने कहा ये ट्रेजर तुम्हारा है। हाँ, सही किया गलत किया, तो सही किया गलत किया, सही। क्यों, क्या हुआ सुनो। हाँ, ए ने कहा कि बी मैं ये लैंड के पैसे ले चुका हूं, इस लैंड में जो भी है तुम्हारा है। हाँ, ये ग्रीडी था, नहीं अच्छा किया ना उसने, कहा मैं तो लैंड के पैसे ले चुका हूं, जो लैंड के अंदर जो भी निकला सब तुम्हारा, पत्थर निकलेगा तुम्हारा, खेती निकलेगी तुम्हारी, ये सोना निकला ये भी तुम्हारा। ऑनेस्ट था ना वो, दोनों अच्छे थे। हाँ। अब क्या हुआ फिर पता है आपको, पकड़ो। तो बी ने कहा नहीं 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 ए तुम्हारा है। ए ने कहा नहीं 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 बी तुम्हारा है। बी ने कहा नहीं तुम्हारा है तुम्हारा है तुम्हारा है तुम्हारा है तुम्हारा है। फाइनली जाकर दोनों के बीच में झगड़ा होने लगा, बोले तुम्हारा है नहीं तुम्हारा है नहीं तुम्हारा है नहीं तुम्हारा है। अभी कैसा करते, अभी क्या हुआ मालूम है, तो वो लोग गए एक बहुत ही नॉलेजेबल पर्सन के पास, बोले आप आओ हम लोगों का प्रॉब्लम सॉल्व करो, ऐसा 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 हमारा प्रॉब्लम हुआ। हाँ, और हमारे बीच में झगड़ा हो गया है, ये कह रहे हैं कि तुम्हारा है, मैं कह रहा हूं कि इनका है। इनसे पूछा, ए से पूछा, ए तुम लोग दोनों के पास कोई बेटा या बेटी है। हाँ, तो एक के पास बेटा था, ये लो बेटा, और एक के पास बेटी थी। हाँ, तो इन्होंने कहा कि दोनों की शादी कर दो। हाँ, दोनों की शादी कर दो और ये ट्रेजर इनको दो और जो बचे वो गरीबों को मिसपेंड कर दो। हाँ, तो उन्होंने इस तरह से करके प्रॉब्लम सॉल्व किया। ये स्टोरी से आप लोगों ने क्या सीखा, ग्रीडी नहीं थे। हाँ, ग्रीडी नहीं, आप लोग कैसे बनना चाहते हैं, आजकल कैसे लोग होते हैं मालूम है, मेरा है इसलिए फाइट करते हैं, थोड़ी थोड़ी जमीन के लिए फाइट करते हैं, और मालूम है कोई इनकी जमीन खाना चाहता है, ये किसी की जमीन खाना चाहते हैं, आज ऐसा सब करते हैं लोग,
ऐसा तो नहीं होना चाहिए ना। तो हम लोग इससे सीख रहे हैं कि ग्रीडी नहीं होना चाहिए। अब हम लोग एक गेम खेलेंगे। गेम इस तरह से है कि आप बच्चों को इस जार ऑफ चॉकलेट्स में से चॉकलेट निकालनी है अपने एक ही हाथ से, और एक रूल है कि अगर आपने जो भी पकड़े वो आपको छोड़ना नहीं, पकड़ने के बाद जो पकड़ लिए पकड़ने के बाद छोड़ना नहीं, छोड़ना है तो सब छोड़ो, हाँ पकड़ना है तो जितना पकड़ना है पकड़ लो, ठीक है ना। इंशाल्लाह स्टार्ट करते हैं ओनली विथ वन हैंड। हाँ आप देख सकते हैं कि ऊपर तक चॉकलेट्स इसमें भरी हुई है। हम स्टार्ट कर रहे हैं स्मॉल चिल्ड्रन से, सोच समझ के करिए। जिसके पास सबसे ज्यादा चॉकलेट्स निकलेगी, नहीं फिर से नहीं ले सकते आप सेकंड टाइम। हाँ ओके शुरू करिए। अटक गया हैंड आपका अंदर, हाँ अभी क्या करेंगे? छोड़ दो जो भी है, तो निकल जाएगा आपका हैंड बाहर। पकड़ने के चक्कर में ऐसा ना, ओ मिल गई। अब है किसकी टर्न? मूसा की टर्न। यस मूसा, सोच समझ के। हाँ मूसा नहीं ऐसे नहीं, इधर इतनी सारी ओके फिर आपका हैंड तो अटक गया है मूसा, अभी क्या करेंगे? यस मूसा, ज्यादा के चक्कर में आपका हैंड अभी अंदर ही रहेगा। क्या करना है, छोड़ देते हैं सब चॉकलेट्स? तो आपको अपना हैंड वापस शायद मिल सकता है। ओके काउंट डाउन, फाइव से काउंट करिए। फाइव फोर थ्री टू वन जीरो। अपना हैंड तो तुम्हें वापस मिलेगा लेकिन चॉकलेट तो भी नहीं मिल सकती, टाइम अप हो चुका है। चलो चलो चलो, इससे अच्छा आप एक दो ले लिए होते ऊपर ऊपर से तो आपको एक दो चॉकलेट तो मिल जाती। चलो अभी युसरा की टर्न। युसरा तुम देख चुके हो क्या हुआ अभी, हाँ सोच समझ के करो। देखो ऐसी चीज तो एक ऊपर दिख रही है, एक ले लो, एक ही बार जा सकते हैं अपना। ओके क्या चीज सोच लो? यस टू फिंगर्स से, फिर से नहीं जा सकती, हाँ एक ही बार जाएगी। ओके युसरा ने बस बस गई गई गई, छूट गई छूट गई। बिलाल सोच समझ के, नहीं तो खाली हाथ भी वापस आना पड़ सकता है। छूट गए छूट गए छूट गए, आप फिर से नहीं ले सकते, सेकंड टाइम नहीं ले सकते। तो ये राउंड की विनर है हुदा, और हुदा को मिलती है उसकी तीन चॉकलेट्स, और आपको ट्राई करने के लिए मिलेगी। आप सबने ट्राई बहुत हार्ड किया, एक आपके लिए और एक आपके लिए। हमको भी दो ये लेंगे। ओके ये एक और एक एक दो। और यस युसरा को भी एक और मिलेगी फॉर पार्टिसिपेशन, और हुदा को एक और मिलेगी फॉर पार्टिसिपेशन। हाँ बाकी आपकी विनिंग की है। ओके अब हम ये देखते हैं, मेरा भी हाथ ना अटक जाए अंदर। ठीक है, लालच बुरी चीज है, हाँ कैसे बचेंगे लालच से वो बताओ अभी। चलो समझा के हाँ, कुरान की आयत सुनकर, हदीस सुनकर, समझा कर। यस और नो? क्या बताया? दो भूखे भेड़िए अगर छोड़ दिए जाए मिंडियों में उतना नुकसान नहीं पहुंचाएंगे जितना एक शख्स में अगर लालच हो पैसे की और इज्जत की, तो वो उसके दीन को नुकसान पहुंचाएगी। ओके और कैसे बच सकते हैं लालच से? लालच से कैसे बच सकते हैं? जैसे उसके बुराइयों को समझकर। लालच से कितना बुरा एक इंसान बनता है। हाँ? और स्माइल करके लड्डू है तो बन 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 फ्लेक में तो बन पूरा है, थोड़ा सा एक बचा हुआ है सब लोग खा ले तो पूरा तीन तीन पकड़ के अपने हाथ में एक खाते रहेंगे तो वो ग्रीडी। यस तो ग्रीडी कैसे नहीं बनना, सुनो बच्चों, अपनी दुनिया की जिंदगी की हकीकत को पहचानोगे तो ग्रीडी नहीं बनोगे। इफ यू नो द पर्पस ऑफ योर लाइफ, अगर तुम्हें दुनिया की जिंदगी का मकसद मालूम है, मकसद, व्हाट इज द पर्पस ऑफ आवर लाइफ, हम लोग क्यों जी रहे हैं? मकसद अल्लाह की इबादत करने के लिए जी रहे हैं। क्यों जी रहे हैं? अल्लाह की। और हमारी दुनिया की जिंदगी टेम्पररी है, सब कुछ छोड़ के हमें दुनिया से जाना है। अगर ये पहचान लेंगे तो इंशाल्लाह ग्रीडी
नहीं रहेंगे। और कौन सी चीज में ग्रीडी रहेंगे इंशाल्लाह? नेकियों में, हेल्पिंग में, नेकियों में, अच्छे काम में, इल्म हासिल करने में। यस, इल्म हासिल करने में क्या करेंगे? ग्रीडी रहेंगे इंशाल्लाह। नेक कामों में सबसे आगे रहेंगे, आगे। ऐसा नहीं कि मैं लास्ट हूँ, हाँ लास्ट, ऐसे नहीं। सबको टॉयज देने का, हेल्पिंग करना, हेल्पिंग करना इंशाल्लाह। पैसे देने का, खाना देने, पैसा का, देना। हाँ, ग्रीडी लोग ना चैरिटी नहीं करते, ग्रीडी लोग चैरिटी नहीं करते। कुरान पढ़ने में हम सब अपने दिल को बड़ा करें। दिल को बड़ा, दिल जब बड़ा होता है ना तो बुरा नहीं लगता है। दिल जब बड़ा होता है ना तो बहुत अच्छा लगता है। किसी की हेल्प भी आप कर सकते हो, चैरिटी भी दे सकते हो, ज़कात भी दे सकते हो, नेक काम भी कर सकते हो, लेकिन दिल को बड़ा रखना चाहिए। जब दिल बड़ा हो ना तो ग्रीडी नहीं होता है। ग्रीडी लोगों का दिल बहुत छोटा सा होता है, उनको सिर्फ खुद के बारे में पता होता है। लेकिन अपने दिल को बड़ा रखें, नेक कामों में आगे बढ़िए। नेकी जमा करने के अंदर सोचें, मैं ये भी नेकी करूँ, वो भी नेकी करूँ, नेकियों में आगे से आगे बढ़ें। लेकिन दुनिया की चीज़ों के अंदर जो है उसमें खुश रहिए। हलाल चीज़ों में सही तरीके से हासिल करने की आदमी कोशिश कर सकता है। हम ये नहीं कह रहे हैं कि जाओ जंगल में, लेकिन लालच मत करो। जब कोई शख्स लालच करता है तो उसका दीन खतरे में होता है, उसका पूरा के पूरा इस्लाम खतरे में होता है। वो शख्स कितनी भी बुराइयों में जा सकता है, कितना भी बुरा इंसान बन सकता है, उसकी लालच उसे बुरा इंसान बना सकती है। तो अपने दिलों को बड़ा करने के इरादे के साथ हम आज के प्रोग्राम को खत्म करते हैं। देखते रहिए हमारा प्रोग्राम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह।